आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि अगर रमजान में मुझे लैलतुल कद्र नसीब हो तो मैं अल्लाह से क्या दुआ मांगू। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ बताई, अल्लाहुम्मा इन्नका अफुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी। ए अल्लाह, तू माफ करने वाला है और माफ करने को पसंद करता है, बस तू मुझे माफ फरमा दे। कोशिश करें कि लैलतुल कद्र में ये दुआ ज्यादा से ज्यादा मांगे।